तीन ऐसे ऐप्स जिन पे आप टाइम देते हो तो आप सही में पैसा कमा सकते हो। और मैं मजाक भी नहीं कर रहा हूं, तो वीडियो को सेव करके शेयर कर दो। चलो बताता हूं। नंबर 1, फील्ड एजेंट। इस ऐप से टास्क मिलेंगे जैसे फोटो लेना, सर्वे करना। इसके बदले आपको पैसा मिलेगा। नंबर 2, रोजधान। इस ऐप में आपको न्यूज पढ़ने, वीडियो देखने, गेम्स खेलने और रेफर करने के पैसे मिलते हैं। नंबर 3, स्वैग बग्स। ये ऐप आपको शॉपिंग करने के, वीडियो देखने के कॉइन्स देता है। और सबसे अच्छी बात, सभी ऐप्स प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पर मिल जाएंगे। और हाँ,